तो मशीन आ रखा है, पीबीटी है, स्टेंजर का है 501। कस्टमर कह गया महेंद्र भाई मैंने खुला ही है कहीं पे और उनसे हुई नहीं है, या पता नहीं क्या बोल रहे थे। और नट भी दोस्तों इसके दो ही है। महेंद्र भाई आप चेक करना, आपसे हो जाए तो ठीक है। मैंने कहा भाई छिड़ी हुई है तो हो सकता है मेरे से होए ये दोस्तों या नहीं होए। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें ताकि मालूम पड़ेगा, और मैं भी दोस्तों देखूंगा क्या है इसमें। और दोस्तों मैं भी स्टेंजर का काम आप लोगों को मालूम है कम ही करता हूं, क्योंकि हमारे इधर स्टेंजर का मशीन दोस्तों कम चलाते हैं, बहुत कम चलाते हैं। ओनली इधर आहूजा की चलाते हैं। मैं दिखाता हूँ, ये देखो ये आहूजा पड़ी है एक तो, ये देखो ये भी आहूजा है, ये भी आहूजा है, और एक यहाँ पड़ी है आहूजा की है ये भी। और बताता हूँ दोस्तों मैं अंदर की तरफ और दिखाता हूँ, सारे आहूजा ही चलती है हमारे इधर। ये देखो ये आहूजा पड़ी, इसके आगे और दोस्तों वो आहूजा, और ये आहूजा, ये देखो ये आहूजा, वो आहूजा। तो फिर भी दोस्तों मैं कोशिश करता हूँ हमेशा कि आप लोगों को सिखाने के लिए, इसलिए दोस्तों ध्यान से देखें पूरा वीडियो तक कि मालूम पड़े इस मशीन में क्या प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है दोस्तों, मैं आंसू भाई को बुलाता हूँ। आंसू भाई आजा बेटा आजा। और आंसू भाई आज वीडियो नहीं बना रहे हैं, पता नहीं क्या हुआ इसको, और सुबह ही कह दिया मैंने पापा मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा आज। जय बाबा री, आजा आजा आंसू भाई आजा यार। हाँ क्यों लो उठ, ओ आंसू भाई अटे तो नाल और आंसू भाई अंदर चले गए हैं। ला आजा बेटा यार, सब शाम को बात नालेंगे कि यार आज सुबह वीडियो नहीं बना रहे हैं, क्या हुआ आज। हाँ आजा आजा बेटा आजा। तो दोस्तों आंसू भाई नाराज हो गया है आज, पता नहीं क्या हुआ इसको। तो दोस्तों बहुत क्या कह रहा हूँ, आंसू भाई को मनाया मैंने, लेकिन आंसू भाई मना कर रहा है पापा आज के बाद मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा। मैंने कहा ठीक है भाई कोई बात नहीं, नहीं डालेंगे और क्या होगा दोस्तों, नहीं बनाएंगे, देखेंगे दोस्तों और कोई व्यवस्था करूंगा मैं। आंसू नहीं बनाएगा तो आंसू की मम्मी बनाएगी, नहीं तो फिर दोस्तों हफ्ते में 1-2 बार वीडियो डालूंगा, और क्या करेंगे। देखते हैं पहले मशीन में क्या प्रॉब्लम। हालांकि कह के गया था भैया आवाज नहीं आ रही है, तो यहाँ पे लगाना है स्पीकर का वायर, दिखाना आंसू ये यहाँ पे एक तो कोई वायर निकाल रखा है यहाँ पे, ये देखो लगा दिया। ठीक है, और मैं वो USB की पिन लगा देता हूँ यहाँ पे पीछे, ये लगा दिया। और दोस्तों कभी भी ध्यान रखें, कोई भी मशीन चेक करो तो सीरीज में ही चलाना चाहिए पहले। ये लगा दिया मैंने सीरीज में, और मशीन को करते हैं ऑन। करे बेटा पावर तो आ गया दोस्तों, देखो आ गया ना सुबह पावर, शॉर्टिंग वगैरह कुछ भी नहीं है देखो, और आवाज दोस्तों बिल्कुल भी नहीं है, नहीं आ रही ना सुबह देखो। तो दोस्तों हालांकि ज्यादा स्क्रू नहीं है मशीन के, मैं खोल देता हूँ। और दोस्तों आंसू आज क्यों नाराज हो मैं बताता हूँ। सुबह सुबह मैंने कहा था भैया यार दुकान आप लोग खोल दिया करो, तो उनकी वजह से क्या यार मैं जल्दी खोल दूंगा दुकान, और लेकिन वीडियो नहीं बनाऊंगा, तो लेट ही आ जाएगा करो और क्या। आंसू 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 बोल रहे भी नहीं है, पता नहीं क्या हो। और दोस्तों ये है मशीन, मैंने बोला था किसी को दिखाई थी मशीन, देखा ना बेटा, मैं देखो किसी को दिखाई तो है, और हालांकि ज्यादा छेड़छाड़ तो नहीं की है मशीन में। तो क्या करना है दोस्तों, मशीन को ऑन करके पहले इसके वोल्ट चेक करते हैं, माइनस वोल्ट और प्लस वोल्ट चलते हैं इसमें, वो चेक करना है पहले मीटर से। इधर आना सोई, ध्यान से दिखाना बेटा ना, कोई बात नहीं, नहीं बनाना कल से। वाह ये देखो ये यहाँ पे मीटर रख दिया मैंने, और एक वायर लगाएंगे दोस्तों बॉडी पे, यहाँ पे है ना बॉडी पे लगाना है, और यहाँ पे वोल्ट चेक करना है। ये वाला वायर है यहाँ पे आएगा वोल्ट, देखा सुबह यहाँ
यहाँ पे ये क्या है ये दोस्तों, ये है, ये तो कोई ई मीटर का है। इधर देखना पड़ेगा। ये रेजिस्टेंस से चल रहा है यहाँ पे, तो वोल्ट आएंगे दोस्तों यहाँ पे प्लस वोल्ट। देखो कितना आ रहा है, 53 वोल्ट आ रहे हैं, और एक यहाँ पे आने चाहिए ना। ये देखो वोल्ट तो बराबर है, वोल्ट बराबर है। और दोस्तों इस मशीन में यहाँ पे चलते हैं बेस वोल्ट। मैं दिखाता हूँ, ये वाले रेजिस्टेंस है, ये वाले यहाँ पे कितना आ रहा है यहाँ पे 53 वोल्ट। और इधर इधर कुछ नहीं आ रहा है ना दोस्तों। प्रॉब्लम क्या है इसमें देखना पड़ेगा। और इधर की तरफ जहाँ पे माइनस वोल्ट आ रहे हैं, उधर एक तो वोल्ट आ रहे हैं बेस में करीबन 53 वोल्ट आ रहे हैं, और इधर की तरफ कुछ नहीं आ रहे। तो दोस्तों क्या करेंगे, इसका ऑडियो बोर्ड खोलेंगे पहले। और कभी भी ध्यान रखें दोस्तों, ये जो मशीन अगर रिपेयर कर रहे हो तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है, दिखाना सुई, ये वाले रेजिस्टेंस है देखो, ये इनके ट्रांजिस्टर पे चलती है दोस्तों। यहाँ पे इधर भी ट्रांजिस्टर, इधर भी है, तो ये वाले रेजिस्टेंस हमेशा सेम होनी चाहिए। यहाँ पे लगा रखी है 2.2 ohms 5 वाट है ना सो, क्या है 2.2 ohms 5 वाट है। तो कभी भी ध्यान रखें दोस्तों, सेम ऐसे ही रेजिस्टेंस लगानी है, और ये नहीं लगानी दोस्तों। इससे क्या होता है, मैचिंग बिगड़ जाता है ट्रांजिस्टर का, फिर बार बार ट्रांजिस्टर खराब होने की प्रॉब्लम आ जाती है। हालांकि ये प्रॉब्लम इस रेजिस्टेंस की नहीं है, लेकिन दोस्तों मैंने ये देख लिया है, तो मैं इसका चेंज करूंगा ही करूंगा पहले। ये देखो ये रेजिस्टेंस लिया है मैंने, और नई दोस्तों कौन सी लेनी है मैं दिखाता हूँ। बिल्कुल सेम रेजिस्टेंस लेनी है, मैं दिखाता हूँ। तो पहले वाली तो ये है इसकी, दूसरी नहीं लेता हूँ मेरे हिसाब से, मेरे पास पड़ी होगी, मैं देखता हूँ। ये 39 ohms है, ये रही, ये दिखाना सो, देखो ये होनी चाहिए दोस्तों रेजिस्टेंस, सेम रेजिस्टेंस ये होनी चाहिए, सही है ना सो। ठीक है दोस्तों, तो कभी भी ध्यान रखें रेजिस्टेंस सेम वैल्यू की होनी चाहिए। इसमें थोड़ा नजदीक से दिखाया करो, आप पीछे कम जाया करो। और दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताना, या फिर आशु भाई के लिए कमेंट जरूर करना दोस्तों। ये आशु भाई कह रहा मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, क्या मालूम किसी ने कमेंट में कुछ कह तो नहीं दिया है दोस्तों, देखना पड़ेगा मेरे को भी, किसी ने कमेंट में कुछ कहा तो नहीं है। आंसू दोस्तों पढ़ लेता है आजकल कमेंट, हो सकता है कमेंट में किसी ने कह दिया। ये देखो इस रेजिस्टेंस को ऐसे ही लगानी है, इधर के नंबर इधर है ना सो, इधर की तरफ है, तो इसको भी ऐसे ही लगाना है यहाँ पर। हालांकि दोस्तों इस रेजिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं है अभी, फिर भी दोस्तों मैंने लगा दी है बढ़िया तरीके से। ठीक है आंसू भाई। और दोस्तों एक बार चेक कर लेना है, कोई ट्रांजिस्टर वगैरह शॉर्ट तो नहीं है इनमें, चेक करना दोस्तों हमारा फर्ज है। कभी कभी होता है दोस्तों शॉर्ट भी होता है, लेकिन सीरीज नहीं बताता, मैंने कई बार देखा है। अगर 2 टांग शॉर्ट हो जाती है तो कम बताता है शॉर्ट। मीटर को भी पे कर लेना है, ओनली एक ट्रांजिस्टर चेक कर लेना है। ये देखो, हालांकि यहाँ पे आ रही है बीप के बाद, तो उल्टा लगा देना, ऐसे नहीं आ रहा ना सो, देखो नहीं आ रहा है, यानी कि बिल्कुल ओके है। इधर के भी चेक करना है, हालांकि यहाँ पे नया लगा रखा है ये देखो कोई भी तरह का नहीं आ रहा। यहाँ पे हालांकि आ रहा, देखो यहाँ पे अब नहीं आ रहा, उल्टा लगाता है तो आता है, इधर से नहीं आ रहा। ठीक है दोस्तों, सही है, दोनों तरफ से बताना चाहिए। अब खोलेंगे इसका, आगे का होता है कोई ड्राइवर बोर्ड जो भी कहते हैं, ये वाला दिखाना सुबह, ये वाला खोलना पड़ेगा दोस्तों। ये वाला इसको खोलना है, हालांकि इसमें एक ही स्क्रू लगा रखा है, ज़्यादा भी नहीं है। हालांकि इसमें स्क्रू आते हैं मेरे हिसाब से 3 आते हैं, लेकिन भैया बोल के गए, मैंने दिखाया था मशीन को, लेकिन हुआ नहीं। और ये देखो वॉल्यूम भी नए डाल रखे हैं यहाँ पे, ये वाला है ना सो, और ये सारे नए डाल रखे हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों आवाज़ नहीं आई। तो नहीं आती है दोस्तों, क्या करें। तो दोस्तों देखो बोर्ड बिल्कुल फ्रेश है, ये नहीं इसमें कोई ज़्यादा छेड़छाड़ की है। हालांकि इसमें ट्रांजिस्टर डाल रखे हैं, दिखाना असो इधर है ना। हालांकि दोस्तों ट्रांजिस्टर लगा रखे हैं, मैं एक ये यहाँ से काट देता हूँ ये। हालांकि ट्रांजिस्टर जरूर लगा रखे हैं दोस्तों, देखो एक तो ये लगा रखा है यहाँ पे है ना, एक तो ये है कोई, और एक है यहाँ पे ये वाला, और एक ये देख है ना, ये 3 ट्रांजिस्टर लगा रखे हैं। और फिर भी दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है, और हालांकि शॉर्ट नहीं बता रहा है,
क्या करेंगे दोस्तों इस स्थिति में। और दोस्तों यहाँ पे मेरे हिसाब से ये रेजिस्टेंस नहीं लगती है, ये 47 ओम्स की लगा रखी है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे हिसाब से लगती है 100 ओम्स की, है ना सुबह, 100 ओम्स की लगती है दोस्तों। मैं देखता हूँ एक बार 100 ओम्स या फिर 10 ओम्स, तो देखना पड़ेगा दोस्तों। और दोस्तों क्या करना है इस स्थिति में, अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो आज सुबह इधर आना बेटा, ये वाला ट्रांजिस्टर दोस्तों चेंज करके देख लेना एक बार। देखो एक ये वाला है फर्स्ट वाला, यहाँ पे ऑडियो आता है इस जगह, तो क्या करना है, हाँ यही है। तो यहाँ पे देखो ये रेजिस्टेंस लगी हुई है यहाँ पे 1K की, तो यहाँ पे ऑडियो आना चाहिए दोस्तों। मशीन को करना है ऑन, दिखाना बेटा मशीन, ये ऑन कर दिया मैंने। और दोस्तों कभी कभी होता है ये रेजिस्टेंस खराब हो जाती है, ये रेजिस्टेंस खराब हो जाती है, या फिर आगे वॉल्यूम भी खराब हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है। तो क्या होता है यहाँ पे ऑडियो आता है, लेकिन वॉल्यूम के खराब होने की वजह से दोस्तों यहाँ पे ऑडियो बंद हो जाता है। क्या करना है, मशीन को बंद करके ये वाला ऑडियो का वायर यहाँ से हटाना, यहाँ से एक बार हटा के देख लेना दोस्तों। ये हटा दिया, ठीक है ना सुबह। ये देखो कोई स्पार्किंग हुई दोस्तों यहाँ पे, हालांकि मशीन बंद था, कोई बात नहीं। मशीन को करना है ऑन करना है दोस्तों मशीन। और ये देखो, हालांकि दोस्तों मैंने सिर्फ ये कुछ नहीं किया और इसमें ये शॉर्टिंग हो गई, सिर्फ मैंने ये वायर हटाया और ये शॉर्टिंग हो गई। इसको वापस लगा के देखता हूँ पहले, ठीक है सुबह लगा दिया। ये देखो अब दोस्तों ऐसे फंस जाते हैं मशीनों में, गला कर रहे हैं, ये कांच हो गए ना सुबह। अब दोस्तों ये क्या हो गया, अब ये प्रॉब्लम निकालते निकालते मेरे हिसाब से ये मशीन भी सही हो जाएगी। अब इसमें क्या शॉर्ट हो गया, हालांकि दोस्तों मैंने मशीन को बंद रखा है, फिर भी थोड़ा सा कहीं टच हो गया होगा, बस ये प्रॉब्लम हो गई इसमें। तो चलो देखते हैं कोई ट्रांजिस्टर तो नहीं उड़ गया। सुबह दिखाना बेटा इधर, अब चेक करते हैं दोस्तों, हो जाता है कभी कभी। यहाँ पे तो नहीं बता रहा शॉर्ट, नहीं बता रहा, ये बता रहा है यहाँ पे, तो उल्टा लगा के देख लेना। ये देखो यहाँ पे शॉर्टिंग बता रहा है ना, पहले नहीं बता रहा था दोस्तों, देखो और ये शॉर्टिंग बताने लगे। तो दोस्तों ये होता है, क्या कर यहाँ पे। हाँ सुबह देख, अब दोस्तों पहले तो ये बीमारी निकालनी पड़ेगी, अब शॉर्ट हो गई जो, क्या करें। इन ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं, यहाँ कोई शॉर्ट तो नहीं हो गया। ये देखो ये यहाँ पे ये 940 शॉर्ट हो गया, ठीक है ना सुबह। क्या हुआ, शॉर्ट हो गया ये वाला इधर का। अब दोस्तों इधर का भी चेक कर ही लेते हैं, क्या वाला इधर भी शॉर्ट हो गया। ये देखो इधर भी शॉर्ट बता रहा, हालांकि ये 2 टांगी बता रही है। ये देखो ये शॉर्ट, ये देखो ये पूरा शॉर्ट बस हो गया। और एक दोस्तों ये वाला हो गया, ठीक है दोस्तों। ये है इसके 940, तो 940 दोस्तों बाहर निकाल के चेक करने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये हो गए, गला करते हैं कांच हो जाती है। और दोस्तों गला कर रहा हूँ, कांच भी हो गई तो हो गई दोस्तों। और ये प्रॉब्लम निकालते निकालते 100% ये मशीन का प्रॉब्लम भी सॉल्व कर देंगे। देख लेना ये वाला है, देखो 940 में इसको निकाल के चेक करूंगा। ये देखो यहाँ पे लगा हुआ है। और दोस्तों कमेंट में जरूर बताना, आशु भाई को बोलना है सभी को कि आशु भाई वीडियो बंद नहीं करे। हालांकि दोस्तों मैं नहीं करना चाहता, लेकिन आशु भाई कह रहे पापा मैं नहीं बनाऊंगा, क्या करे दोस्तों। आशु भाई नहीं बनाएगा दिक्कत आ जाएगी ना फिर। ये देखो इसको खोल दिया है मैंने, ये ठीक। अब दोस्तों बाहर यहाँ पे चेक करते हैं एक बार, कैसे करना है। यहाँ पे कुछ रख देना है इस पे, ताकि नीचे की तरफ दोस्तों इसकी टांगे वगैरह शॉर्ट नहीं होगी। देखते हैं दोस्तों क्या होता है। ये देखो हो गया ना सुबह, ये देखो दोस्तों ये 940 शॉर्ट हो गया दोस्तों। हमारी गलती होगी या फिर हमारी क्या दोस्तों, मशीन तो बंद पड़ी है। और एक ये भी शॉर्ट बता रहा है, ये वाला देखा ना सुबह, ये 940 ही है। तो इसको भी दोस्तों खोल के चेक कर ही लेते हैं। और स्टेंजर का दोस्तों हमारे इधर कम चलाते हैं, पहले बहुत चलाते थे, आजकल कम चलाते हैं। आजकल सारे आउजा ही चलाते हैं इधर, हमारे इधर
बाकी चलाते हैं, मेरे फ़ोन आते हैं, आप लोग चलाते हैं बिहार, यूपी। और स्ट्रेंजर का दोस्तों बहुत जो आवाज़ आता है दोस्तों, बहुत प्रेशर बहुत ज़्यादा आता है, ज़बरदस्त आता है बहुत। इसको भी खोलना है, यहाँ से दिखाना, यहाँ से बेटा। ये देखो, ये खोल दिया है मैंने। तो इसको हाथों हाथ साफ कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। और ये वाला निकला है, ये देखो, यहाँ पे रखता है इसको भी। और इसको भी दोस्तों चेक करते हैं क्या पोजीशन है इसकी। एक तो लगाना है बीच वाले टांग में, कहाँ जा रहा है भाई, बीच वाली में, एक यहाँ पे है ना। ये देखो, दोनों ट्रांजिस्टर दोस्तों शॉर्ट बता रहे हैं, शॉर्ट है ना इसमें। तो दोस्तों दोनों 900 क्या है 40 है, हो गया इनका तो कल्याण हो जाता है दोस्तों। और ये काम और करेंगे दोस्तों, ये लगाएंगे और ये और चेक कर ही लेते हैं। ये वाला दिखाना सुबह, ये वाला दोस्तों हमने 2 ही चेक किए थे, आप लोगों ने देखा होगा। ये वाला हो सकता है इनमें भी कोई शॉर्टिंग तो नहीं है, नहीं तो बाद में दिक्कत आएगी, हो जाता है दोस्तों कभी कभी, क्या करें। और इसको भी चेक कर लेते हैं। ये देखो, ये रीडिंग बताने लग गया है। ये देखो, ये 604 रीडिंग बता रहा है, ये भी रीडिंग बताना चाहिए दोस्तों। देखो और दोस्तों इसको भी देख लेते हैं, कोई शॉर्ट वगैरह तो नहीं है। तो दोस्तों इसमें तो कोई बीप का आवाज़ नहीं आ रहा। मैं यहाँ पे रखता हूँ मीटर को, ये देखो रीडिंग भी बता रहा है कुछ ये, लेकिन और दोस्तों ये आवाज़ आई, देखो आई ना सुबह। ये देखो दोस्तों, इसमें भी आवाज़ आ रही है। ये कोई 2073 है ना, ये 2073 है दोस्तों। पहले क्या करेंगे, पहले तो 2 तो लेना है दोस्तों 940, क्या लेना है 940। और दोस्तों कभी कभी हो जाता है, मेरे हिसाब से हो सकता है दोस्तों, ये बोर्ड यहाँ पे टच हुआ था, थोड़ा सा ही हुआ ना सुबह, थोड़ा सा हुआ दोस्तों। हो सकता है अभी तो एक ट्रांजिस्टर उड़ा हो, बोले तो शॉर्ट हुआ होगा। हो सकता है आगे पहले भी कोई शॉर्ट है, ये बोल शॉर्ट है तो दोस्तों ये सीरीज जल जाता है। चलो देखते हैं, मैं ये ट्रांजिस्टर लेकर आता हूँ पहले, ये वाला, फिर देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों मेरे पास मिल गया है 940, तो एक ही है, और एक मिल गया है 2073। ये दिखाना सो देखो, ये एक तो 2073 नया लिया है मैंने, एक ये 940। और एक और क्या करेंगे दोस्तों, क्या करते हैं मेरे हिसाब से ये है 4693, और ये कौन सा है 1837। तो दोस्तों क्या करते हैं, मेरे पास 20 ये 940 एक ही है, और है क्या सो, ये कोई पुराना है ये तो यार, है ना, हटा है, पुराना नहीं लगाएंगे। ये दोस्तों तो क्या करते हैं, देखो मैं बताता हूँ। एक लिया मैंने 940, क्या लिया सो 940, और एक लिया है दोस्तों 2073। तो क्या करना है दोस्तों, देखो ध्यान से देखना आप, देखो इनको चेक करना है, कैसे मैं दिखाता हूँ। देखो ये तो 940 है ना सो, ये 940 है, और ये है 2073। 2073 तो होता है दोस्तों 3055 के जैसे, सेम 3055 होता है ना, उसी तरीके का होता है। तो एक बार चेक कर लेना। देखो ये मीटर रखा है मैंने, ठीक है। तो इनमें से दोस्तों एक तो चलता है माइनस पे, एक चलता है प्लस सप्लाई पर, ठीक है दोस्तों। ये मीटर देखो यहाँ पे, तो 3055 होगा ना दोस्तों, बोले तो 2073, तो 2073 पे यहाँ पे लगाना है ये, और यहाँ पे चेक करना है रीडिंग, है ना। ये देखो, तो ये 2073 यानी कि 3055 के जैसे है, या फिर 15032 के जैसे, ये देखो, ठीक है सुबह, ठीक है। तो हमारा क्या करना है, इसको रखना है यहाँ पे। और ये कौन सा दिखा, देख ये है 4793 दोस्तों, 4793 है। तो इसको भी सेम ऐसे ही चेक करना, मीटर दिखाना वैसा ना, मीटर भी दिखना चाहिए। ये देखो सेम ही है ना सो, तो 2073 की जगह दोस्तों ये लग जाएगा 4793। अब ये है देखो तो 940, देख असुई, तो 940 ऐसे नहीं बताएगा, देखना है ना, मीटर से नहीं दिखा रहा ना। तो क्या करना है, लाल वायर मीटर का यहाँ पे लगाना है, ब्लैक लगाना है यहाँ पे, ठीक है। रीडिंग बता रहा है ना, बढ़िया, ठीक है। अब इसको भी चेक कर लेना सेम, ये देख, है ना।
तो दोस्तों 1837 तो हो गया हमारा 940, ठीक है। क्या कह रहा हूँ भाई, 1837 तो हो गया 940, बंद रख बेटा मशीन है, खुला है वो। ये 940 हो गया, और ये हो गया एक 2073, ठीक है आसु भाई, यानी कि 4793। ये 2073, ये 940, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, तो ये दोनों लेंगे वैसे, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे लगा देंगे 940 की जगह, यहाँ से खोला था ना हमने, यहाँ से है ना, यहाँ से 940 खोला था हमने ना, ये वाला। तो इसको लगा देते हैं यहाँ, ये देखो ऐसे, ठीक है सुबह। और दोस्तों इसकी प्रॉब्लम भी हम हाथों हाथ सोल्व करेंगे, इसी काम में ही कर देंगे। ये जो हम लोगों ने बोला था मैंने इस ट्रांजिस्टर का, मैं क्या करूँगा, ये ट्रांजिस्टर भी हाथों हाथ ही चेंज कर दूंगा, ताकि दोस्तों अपना भी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा और ये प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगी 100%। देखते हैं दोस्तों पहले लगा के, क्या मालूम ये शॉर्टिंग, दोस्तों इनमें शॉर्टिंग हो जाती है तो बहुत टाइम लगता है निकलने में, लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से मैं निकाल लूँगा इसकी शॉर्टिंग, आप लोग देखते रहना बस। ये देखो, ठीक है, सुबह लगा दिया, ये तो लगा दिया यहाँ पे 940। अब क्या करना है दोस्तों, देखो ये है 2073, तो 2073 की जगह दोस्तों कौन सा लगाना था आसो, 4793 है ना। ये देखो मैं रीडिंग चेक कर लेता हूँ वापस, ये 2073 है यहाँ पे। तो दोस्तों मैं भूल जाता हूँ कभी कभी, मेरे हिसाब से 4793 होगा। देखो ये है 4793, ये वाला ना, ये 4793, ठीक है देखा ना। तो ये तो हो गया 2073 दोस्तों, ठीक है। और ये है 940, बोले तो ये 1837 है दोस्तों, 1837, तो 940 की जगह ये लगा सकते हैं, ध्यान रखना सुबह आप भी है ना, 940 की जगह, 940 की जगह तो ये लगा दिया मैंने, क्योंकि दोस्तों मेरे पास है ही नहीं ट्रांजिस्टर ये वाला, क्या करें, कुछ तो जुगाड़ करना ही पड़ेगा। इसका हिटचिंग और कहाँ रख दिया मैंने, ये रहा, ये देखो इस तरीके से लगाना है यहाँ पे। और दोस्तों स्क्रू वगैरह वापस लगाना बहुत जरूरी है, नहीं तो क्या ये ट्रांजिस्टर गर्म होते हैं। ये लगा दिया ना, और पीछे वापस एक लगा देना है ये स्क्रू वगैरह ऐसे, और इसकी दोस्तों मैं प्रॉब्लम, थोड़ा ऊपर रखो कैमरा को ना। और ये वाला दोस्तों शॉर्ट बता रहा, आप लोगों ने देखा होगा, ये भी, इसको भी हाथों हाथ चेंज कर देना है यहाँ से। और इसकी जगह लगाएंगे हम 4793, ये 2073 है, 2073 की जगह लगाएंगे हम 4793। तो इसको खोलना है पहले ऐसे। और दोस्तों एक इसमें रेजिस्टेंस भी लगा रखी है, तो 47 ओम्स की लगा रखी है, तो वो हटाना पड़ेगा। 47 ओम नहीं लगती है मेरे हिसाब से, आप फिर भी देखेंगे दोस्तों, कोई दूसरा बोर्ड में देखता हूँ मैं, मेरे हिसाब से तो 4793 नहीं लगती है। ये खोल दिया यहाँ से, और ये लगाएंगे यहाँ पे 4793 ना, 4793, 2073 की जगह ना सुबह, 2073 की जगह लगा रहा हूँ, ओके। और एक भैया का फोन भी आया था मेरे का, महेंद्र भाई मैं 47 बोले तो 2073 की जगह कौन सा लगाऊं। हालांकि दोस्तों 30-55 भी लग जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये लगा दिया ना, और पीछे कस्टमर आ गए हैं, दिखा क्या हो भैया, स्पीकर बनवा लाया, स्पीकर, अच्छा ये लगा दिया। तो दोस्तों मैं इनको पहले बात कर लेता हूँ। तो दोस्तों अब कर दे देंगे इसकी सोल्डरिंग। यहाँ पे कस्टमर को मैंने दे दिया है, सामान चाहिए था कोई छोटा मोटा तो दे दिया है मैंने। अब इनकी यहाँ पे करेंगे सोल्डर। इधर आना सोए। और दोस्तों मैं तो ये वाला जो मीटर है मेरा,
गरीब मीटर है दोस्तों, मैं इससे ज़्यादा काम करता हूँ हमेशा। और यहाँ पे कर देना है शोल्डर, ये देखो, ये कर दिया यहाँ पे। और दोस्तों ध्यान रहे, एक ट्रांजिस्टर और लगाना है अभी इसमें। कौन सा लगाना है? आवाज़ का, क्योंकि दोस्तों इसमें आवाज़ भी नहीं आ रही थी पहले, आप लोगों ने देखा होगा, नहीं आ रही थी ना सुबह। और दोस्तों ध्यान रखें, हाँ सुबह थोड़ा पीछे जाना। और दोस्तों ध्यान रखें, कोई भी अगर नए दोस्त देख रहे हो तो मेरा यूट्यूब चैनल है दोस्तों, पूजा इलेक्ट्रॉनिक्स ब्यावर के नाम से है। तो आप लोग फॉलो जो है बोलो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और बेल आइकन को जो भी कहते हैं ऑल पे कर लेना दोस्तों, क्योंकि रोज शाम को मैं 7 बजे वीडियो अपलोड करता हूं, तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाएंगे। और दोस्तों मेरा फेसबुक पेज भी है, तो मैंने लिंक दे रखा है मेरा फेसबुक पेज पर, बोलते आंसू भाई टेक्निकल के नाम से है, तो आप लोग फॉलो जरूर करना दोस्तों। और फेसबुक पर अगर देख रहे हो तो मेरे यूट्यूब पूजा इलेक्ट्रॉनिक ब्यावर के नाम पे दिखाना आंसू भाई, ये वाला बिल्कुल बढ़िया दिखाना, तो इस पर लिखा हुआ है, तो आप लोग ये सर्च कर लेना यूट्यूब पे तो आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर फेसबुक पे देख रहे हो तो कभी कभी क्या होता है, लिंक से जो लिंक होता है ना फेसबुक पे, तो खुलता ही नहीं दोस्तों, आईडी मांगता है सीधा, तो आप लोग ये सर्च कर लेना, दिखाना सुबह। देख यहाँ पे दोस्तों मैंने टाँके लगा दिए हैं यहाँ पे, बढ़िया। और एक चीज़ और दोस्तों ध्यान रखें, ये वाला ट्रांजिस्टर को मैंने बोला था कि ऑडियो नहीं आ रहा है, मशीन में आवाज़ नहीं आ रहा, आप लोगों ने देखा होगा, तो ये ट्रांजिस्टर दोस्तों हाथों हाथ ही नहीं लगा देता हूँ मैं, नहीं तो दोस्तों ये वीडियो लंबा हो जाएगा। और भी दोस्तों, तो दोस्तों ये वाला ट्रांजिस्टर है, आज सुबह के कोई फ़ोन आ गया था, इसलिए आज सुबह ने एकदम थोड़ा सा इधर कर लिया मोबाइल। ये वाला ट्रांजिस्टर है, इससे दोस्तों हो जाता है आवाज़ का प्रॉब्लम 100%। और दोस्तों हमने अभी तक इस मशीन को पूरी तरीके से चेक भी नहीं किया है। और यहाँ पे दोस्तों लगा हुआ है मेरे हिसाब से ये 547, देखना सुबह 547 है ना? हाँ हाँ, यहाँ देख मोबाइल में देखो ध्यान से, मेरे 48, तो 548 है या फिर 547 लग जाता है दोस्तों ये ट्रांजिस्टर। हाथों हाथ नया लगा लेना है। ठीक है दोस्तों, नया लगाने के बाद में इसको चेक करेंगे, और भी कोई छोटा मोटा शॉर्टिंग तो नहीं दोस्तों, हो जाता है कभी कभी। और एक ये रेजिस्टेंस भी दूसरे लगानी दोस्तों, यहाँ पे ये वाले ठीक है ना सुबह, यहाँ पे ये 47 ओम की लगा रखी है, तो 47 ओम नहीं लगती दोस्तों यहाँ पे, मेरे हिसाब से 100 ओम्स की लगती है यहाँ पे। देखते हैं, मैं पहले ट्रांजिस्टर लेकर आ जाता हूँ दोस्तों। मिल गया है 547 ये वाला, हालांकि दोस्तों मैंने चेक नहीं किया है, लेकिन दोस्तों मैं पहले ही लगा के देख लेता हूँ। और क्योंकि दोस्तों कस्टमर भी आने वाला है, उनका फ़ोन आ गया था कि महेंद्र हमारे को मशीन तैयार हुआ नहीं हुआ, मैंने कहा मैं कर रहा हूँ। और ये यहाँ पे लगाना, और दोस्तों ध्यान रखे, देखो यहाँ पे निशान है यहाँ पे, ये तो इसको उल्टा नहीं लगाना कभी भी, ऐसे ही लगाना है। ये देखो 2 टांग आगे की तरफ और 1 टांग पीछे की, थोड़ा ऊपर रखो मोटा मोबाइल का, ये देखो ठीक है सुई। और इसको भी दोस्तों सोल्डर कर देना है। और दोस्तों ध्यान रहे, ये निकालो जब इस ऑडियो बोर्ड का थोड़ा ध्यान रखना है, ड्राइवर बोर्ड का कोई भी शॉर्ट हो सकता है। हालांकि दोस्तों आप लोगों ने देखा इसका बीमारी क्या थी और क्या हो गई, बढ़ गई बीमारी, हो जाता है दोस्तों। कभी मैं कई बार कहता ही रहता हूँ, गला करते हैं और कांच हो जाती है, हो जाता है दोस्तों, क्या करें। देखो कितने सारी पैकिंगें रख दी है अब तो मैंने। ठीक है सो, अब दोस्तों वापस एक बार मीटर से चेक कर लेना है, और भी कोई तरीका शॉर्टिंग तो नहीं बता रहा है, नहीं दोस्तों वही हालत हो जाएगी वापस। कैसे चेक करना, देखो ये ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगाए थे मैंने, अब नहीं बता रहा है यहाँ पे शॉर्ट, इसको भी चेक कर लेना है, इसको भी कर लेना है। ये तो नया लगा दिया हमने, ये भी नया लगा दिया, यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं बता रहा है, इसको भी देख लेते हैं, बिल्कुल नहीं है। और दोस्तों ये वाला ट्रांजिस्टर भी चेक कर लेना है, देखिए एक ये। और दोस्तों बीच में कस्टमर आ गए, बोले यार महेंद्र भाई हमारा स्पीकर, मैंने क्या वो कल तैयार किया था, तो इसके क्या कैप लगानी है दोस्तों, तो मैं 2 मिनट बाद में वापस इसके शुरू करूँगा वीडियो। ठीक है ना सुबह, ये मीटर वगैरह इधर रख देते हैं।
और दोस्तों लगा देते हैं 18 इंची स्पीकर के लिए, ठीक है सर। तो दोस्तों स्पीकर तो क्या हुआ, कल ही ठीक कर दिया था, इसमें कोई प्रॉब्लम थी। मैंने देखा कस्टमर आएंगे जब इसकी कैप लगा देंगे, इसलिए कैप अब लगाए। ठीक है दोस्तों, आते हैं वापस मशीन में आगे हैं और शाबू को बुलाए हैं, आंसू भाई कोई काम गया है। तो दोस्तों क्या करना है, अब ध्यान से देखना। इधर आना चाबू, नजदीक आओ, बाहर उधर मत जाओ आप, और नजदीक से दिखाना। देखो दोस्तों क्या करना है, ये वाला वायर दोस्तों हमने पहले खोला था यहाँ से, यहाँ पे अब ऑडियो चेक करेंगे दोस्तों, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर भी हमने लगा दिया है। यही दिखाओ चाबू, यही दिखाओ, आप पीछे मत जाओ, जब मैं कह दूं जब जाया करो। ये वायर हटाना है यहाँ से, ठीक है चाबू, हटा दिया। हटाने के बाद में दोस्तों क्या करना है, मशीन को सीरीज में ऑन करना। अब थोड़ा पीछे जाओ, मशीन को दोस्तों सीरीज में ऑन करना है। और एक दोस्तों ध्यान रहे, वो रेजिस्टेंस भी चेंज करनी है। कौन सी मैं दिखाता हूँ, मेरे हिसाब से ये 100 ओम्स की है ये वाले यहाँ पे। तो इसको निकाल के चेंज कर ही लेते हैं दोस्तों, तो नहीं तो क्या होता है, इससे भी थोड़ी बहुत गड़बड़ हो जाती है कभी कभी आवाज में। तो इसको भी हटा देना है यहाँ से। ये देखो यहाँ पे लगी हुई है ये नहीं लगानी है यहाँ पे। हालांकि दोस्तों नहीं होगी, कहीं पे ठीक करवाया होगा मशीन, क्या करे ये लगा दे। ये देखो ये वाली लगा रखी है, और हालांकि तो ये देखो ये वाली लगती है, दिखाना क्या वो, ये देखो ये है ये वाली, मेरे हिसाब से ये वाली है। इसको चेक करते हैं, ये तो 100 ओम्स की, ये है 10 ओम्स की है ये वाली। दोस्तों चाबू भी जा रहा है, तो आंसू भाई को देखता हूँ, आए जब देखेंगे। तो दोस्तों रेजिस्टेंस ले ली है मैंने 100 ओम्स की। तो ये वाली होती है दोस्तों 100 ओम्स की रेजिस्टेंस, दिखाना आंसू भाई, ये देखो ये वाली कलर होता है इसका भूरा काला भूरा। तो ये देखो 97 98 बताती है, भूरा काला भूरा। तो ये वाली रेजिस्टेंस लगती है दोस्तों, और वहाँ पे लगा रखी थी 47 ओम्स की। तो 47 ओम्स में दोस्तों फर्क पड़ता है, इसको यहाँ पे लगाना है, दिखाना सुबह यहाँ पे। ये जो 940 है दोस्तों, सेम उसके मेरे हिसाब से देखो ये वाला है कोई ये वाला पॉइंट है सफ़ेद, यानी कि बेस पे लगती है, और एक ई मीटर पे, यहाँ पे देखो ये ई मीटर है हरा, सही करो ना सुबह, यहाँ पे लगती है ये। और इसको यहाँ पे कर देना है सोल्ड, देखो ये सोल्ड कर दिया। और आंसू भाई आगे हैं, चाबू के भी कोई काम आ गया था, वो चला गया वापस। तो दोस्तों आज पता नहीं क्या हो रहा है, कोई जा रहा है कोई आ रहा है, कोई रूठ रहा है कोई मना रहा है, होता है दोस्तों कभी कभी। अब दोस्तों देखो मैं यहाँ पे नहीं रखूंगा, अब यहाँ पे हालांकि रख सकता है, लेकिन दोस्तों मैं नहीं रखूंगा। अब दोस्तों ये मशीन चलेगी या नहीं चलेगी क्या भरोसा नहीं है, लेकिन दोस्तों अगर चल गई तो 100% यहाँ पे ऑडियो आ जाएगा, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर मैंने लगा दिया है। आंसू भाई आ जाएगी मशीन में आवाज या नहीं आएगी, आ जाएगी। आंसू भाई ने कह दिया आ जाएगी तो आ जाएगी। जय माता, करे ऑन, सीरीज नहीं जलाना। अब दोस्तों यहाँ पे ऑडियो चेक करते हैं, ये देखो आ गया ना सो। ठीक है दोस्तों, मशीन को बंद करके वापस यहाँ पे मैं ऑडियो चेक करूंगा। आप लोगों ने देखा होगा पहले यहाँ पे ऑडियो नहीं आ रहा था, नहीं आ रहा था ना सुबह। ये देखो ये यहाँ पे लगा दिया मैं, और अब मैं मशीन को वॉल्यूम बंद रखूंगा। ठीक है, अब देखते हैं वापस आ गया ना, ये देखो दोस्तों ऑडियो आ गया है यहाँ पे बढ़िया तरीके से। और अब इसकी आवाज चेक करते हैं आई या नहीं आई। और आंसू ये कहता हूँ मेरा माइक निकालना एक बार।
देखो दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम बहुत छोटी थी दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा लेकिन बड़ी हो गई। लेकिन दोस्तों ये भी सीखने को मिलता है, आप लोगों ने देखा होगा, कभी कभी हो जाता है दोस्तों, हमारा हाथ से थोड़ा इधर उधर हो जाता है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, लेकिन दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा, मैंने थोड़ी देर में इसके सॉल्व कर दी प्रॉब्लम। और बाकी दोस्तों जो ऑडियो नहीं आ रहा था, तो प्रॉब्लम इसी की होती है मेरे हिसाब से। ठीक है दोस्तों, एक बार आजमा के जरूर देख लेना दोस्तों। और मैंने 2073 की जगह कौन से ट्रांजिस्टर लगाए, 940 की जगह कौन सा लगाया दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मशीन हो चुका है रेडी। वीडियो कैसा लगा दोस्तों, वीडियो को शेयर जरूर करना, लाइक जरूर करना दोस्तों। ठीक है, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय माता दी।